हाय गाइस, वापस आ गया एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम करने वाले हैं रियल लाइफ माइक्रोफोन साउंड टेस्ट बोट्स एडोब्स 411 ANC का। तो इसको हम अलग अलग सिनेरियोज में यूज़ करके देखते हैं कि इसका माइक कैसे परफॉर्म करता है। तो मैंने कुछ टेस्ट किए हैं, तो उस टेस्ट वीडियो को देखते हैं पहले, उसके बाद बात करेंगे कि हम इससे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो अभी हम ट्रैफिक साउंड टेस्ट कर रहे हैं। अभी हम जीन्स मॉल के बाहर हैं, तो यहाँ पे काफ़ी सारा ट्रैफिक है। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियर है। ओके, तो अभी हम ट्रैफिक साउंड टेस्ट कर रहे हैं। अभी हम जीन्स मॉल के बाहर हैं, तो यहाँ पे काफ़ी सारा ट्रैफिक है। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियर है। ओके, अभी हम वाटर साउंड टेस्ट कर रहे हैं सीजन मॉल के बाहर। यहाँ सब वाटर फाउंटेन हैं। होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है और पानी की आवाज़ ज़्यादा ओवर रही है। तो अभी हम वाटर साउंड टेस्ट कर रहे हैं सीजन मॉल के बाहर। यहाँ सब वाटर फाउंटेन हैं। होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है और पानी की आवाज़ ज़्यादा ओवर रही है। ओके, तो हम अभी फूड कोर्ट में हैं। यहाँ बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारा शोर शराबा है, गाड़ियों की आवाज़ है, थोड़ा बहुत मशीनों की आवाज़ है, बच्चों की आवाज़ है, बहुत सारे बच्चे हैं, वेकेशन चल रहा है। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई देगी। ओके, तो हम अभी फूड कोर्ट में हैं। यहाँ बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारा शोर शराबा है, गाड़ियों की आवाज़ है, थोड़ा बहुत मशीनों की आवाज़ है, बच्चों की आवाज़ है, बहुत सारे बच्चे हैं, वेकेशन चल रहा है। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई देगी। ओके, तो ये है जो साउंड आपको मिलेगा जब आप बाइक चला रहे होंगे बिना हेलमेट, या फिर आप साइकिल चला रहे हो, या फिर ऐसे सिचुएशन में जहाँ बहुत सारा हवा हो। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है। ओके, तो ये है जो साउंड आपको मिलेगा जब आप बाइक चला रहे होंगे बिना हेलमेट, साइकिल चला रहे होंगे, या फिर ऐसे सिचुएशन में हो जहाँ बहुत सारा हवा हो। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली। ओके, तो ये है जो आपको साउंड मिलेगा जब आप बाइक चला रहे होंगे हेलमेट पहन के और लाइसेंस खुला होगा। तो इस सिनेरियो में हवा ज़्यादा अंदर नहीं जाता, क्योंकि ईयरफोन हेलमेट के अंदर है। बस थोड़ा बहुत बैकग्राउंड साउंड होगा और एको होगा, पर एको इतना ज़्यादा नहीं होगा। एको नॉर्मली आता है जब आप क्लोज हेलमेट पहनते हैं। तो पहले एक क्लोज हेलमेट भी देख लेते हैं। अगर आपको क्लोज हेलमेट जब यूज़ करना है, तो आप वॉल्यूम वॉल्यूम ऑफ करके, आप अगर बाहर ऐसे चल रहे हो तो ऑटोमेटिकली उसमें म्यूट हो जाएगा। तो आप हेलमेट के अंदर आवाज़ बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। ऐसे आपको आवाज़ बिल्कुल क्लियर सुनाई देगी। हाँ, होपफुली आपको मेरी आवाज़। ओके, तो ये है जो आपको साउंड मिलेगा जब आप बाइक चला रहे होंगे हेलमेट पहन के और वाइजर खुला होगा। तो इस सिनेरियो में आवाज़ ज़्यादा अंदर नहीं जाता, क्योंकि ईयरफोन हेलमेट के अंदर है। पर थोड़ा बहुत बैकग्राउंड साउंड होगा और एको होगा, पर एको इतना ज़्यादा नहीं होगा। एको नॉर्मली आता है जब आप क्लोज हेलमेट पहनते हैं। तो पहले क्लोज हेलमेट भी देख लेते हैं। तो क्लोज हेलमेट सिनेरियो में थोड़ा एको क्रिएट होता है, क्योंकि आपकी आवाज़ हेलमेट के अंदर ही घूमती है। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है। अगर आपको क्लोज हेलमेट के अंदर इसको यूज़ करना है, तो आप थोड़ा अपना वॉल्यूम थोड़ा कम कर सकते हैं। नॉर्मली क्या होता है कि हम अगर बाहर हैं, थोड़े ट्रैफिक वाले सिचुएशन में है, तो हम ऑटोमेटिकली थोड़ा जोर से बोलते हैं। तो अगर आप ऐसे कोई यूनिट के अंदर ईयरफोन लगा के बात कर रहे हैं और आप जोर से बोलते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा एको क्रिएट करता है और आवाज़ थोड़ी सी खराब हो जाती है। पर अगर आपको आवाज़ ठीक करना है, तो आपको आपका वॉल्यूम थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। तो जैसे आप वॉल्यूम कम करेंगे, तो आवाज़ थोड़ा क्लियर जाता है। तो इसलिए इसकी आवाज़ क्लियर है। ओके, तो आपने वीडियो देख लिया। तो ये
थोड़ा अलग ही सिनेरियो हुआ इस वाले में। तो नॉर्मली नॉइज़ कैंसिलेशन अच्छा होता है या फिर नहीं होता है, माइक का साउंड थोड़ा आ रहा है, ओवर पावरिंग हो रहा है वगैरह वगैरह, बहुत सारे अलग होता है। यहाँ थोड़ा मेरे साथ डिफरेंट हुआ। इसका नॉइज़ कैंसिलेशन एक्चुअली मुझे बहुत अच्छा लगा। 2000 रुपये के लिए नॉइज़ कैंसिलेशन इसका बहुत ही अच्छा है। चाहे कोई भी सिनेरियो में हो, बाहर का साउंड थोड़ा बहुत आता है पर इतना ओवर पावरिंग नहीं है कि मतलब आपको कुछ भी सुनाई ना दे। एको वाला थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है, हेलमेट के अंदर जब आप डालेंगे, हेलमेट बंद होगा तो एको बहुत क्रिएट हो रहा था, बहुत ही डिस्टर्बिंग था। उस तो अब इन सब सिनेरियोज़ में मैंने अगर आप इस वीडियो को ईयरफ़ोन लगा के ध्यान से सुने तो एक चीज़ मैंने नोटिस किया कि नॉइज़ कैंसलिंग काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो कई ज़्यादातर सिनेरियोज़ में बाहर के ज़्यादा आवाज़ नहीं आता। मेन प्रॉब्लम इसके खुद के माइक का है जो आपकी आवाज़ पिक कर रहा है। तो वो माइक की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो वो थोड़ा एवरेज परफ़ॉर्मर है, थोड़ा मफ़ल्ड सा साउंड है, थोड़ा भारी सा साउंड है। तो मतलब आपका वोकल इतना क्लियर नहीं है, वो वोकल एम्फसाइज्ड माइक्रोफ़ोन नहीं है। तो बस वो प्रॉब्लम लगा मुझे, क्योंकि इसका नॉइज़ कैंसलिंग मैंने हर जगह टेस्ट किया है, मैं इसको जिम में भी यूज़ करता हूँ और नॉइज़ कैंसलिंग इसका 25 डीबी के लिए बहुत ही अच्छा है और इसका नॉइज़ आइसोलेशन अच्छा होने की वजह से मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। पर इसका ओरिजिनल माइक थोड़ा-सा और इम्प्रूव हो सकता था। अब आपके ऊपर है, आपने साउंड सुन लिया, अब आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको ये अच्छा लगा कि नहीं। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको सेम वीडियो इंग्लिश या मलयालम में देखना हो, मेरे पास 2 और चैनल है, सेम वीडियो मैं वहाँ पे भी डालूँगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। बाय बाय।